हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला है क्योंकि दोस्तों आज का हम बताने वाले हैं कि आपको अगर आप भी टेक्निकल योगी जैसा वीडियो साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज हम बताएंगे कि आप कैसे टेक्निकल योगी जैसा आप वीडियो को कैसे एडिट कर सकते हैं एंड वहाँ वो सॉन्ग यूज करता है जो साइड में लिख रहा है, तो जो बोलता है वही आपका साउंड इफेक्ट जो डालता है वो सॉन्ग नो कॉपीराइट सॉन्ग कहाँ से डाउनलोड करें, ये सब पूरा प्रोसेस आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहना है। तो और बहुत सारा आपको वैसा किसी को मिलता ही नहीं है वो साउंड इफेक्ट। अबे जल्दी बोल, सुबह पलवे निकलना है। तो वही सॉन्ग इफेक्ट इस वीडियो में बात करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो में बने रहना है। और तो मेरा नाम है राइसन विद्या और आप देख रहे हैं टेक चैनल। तो प्लीज़ आगे बढ़ते हैं। अगर आप गूगल से या फिर यूट्यूब से आप नो कॉपीराइट म्यूजिक आप उठाते हैं तो उसमें कॉपीराइट आ जाता है और उसमें बहुत ही डर रहता है कॉपीराइट आने का, ठीक ना। तो आज हम ऐसे जेन्युइन तरीके बताएंगे जहाँ से आप म्यूजिक इफेक्ट उठाएंगे वहाँ से जो आपको कॉपीराइट एकदम हम लिख के देते हैं कॉपीराइट बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो आपको एप्लीकेशन मतलब कि आपको गूगल से भी अगर गूगल से भी आप अगर उठाते हैं मतलब कि म्यूजिक तो वहाँ पर भी आपका कॉपीराइट आ जाता है। तो आज हम यूट्यूब से ही हम बताएंगे, वहीं से आपका ऐसा हम एप्लीकेशन है वहाँ से हम करेंगे, यूट्यूब चैनल ओपन करेंगे, वहीं से आपको हम बताएंगे कि आप अपना सॉन्ग वहाँ से आप उठा सकते हैं। तो आपको मैं बता दूं तो आप मतलब कि आप वीडियो शूट कर रहे हैं और उसमें अगर म्यूजिक नहीं लगाते हैं तो वो वीडियो बेकार जैसा लगता है और जो ये वीडियो देखेगा उसको भी अच्छा नहीं लगेगा। जो हम वीडियो टेक कैटेगरी वीडियो बनाते हैं तो हम म्यूजिक नहीं लगाते हैं तो आपको बहुत ही ख़राब लगता है देखने में। तो मतलब कि आप यूट्यूब से अभी हम तुरंत अभी बताएंगे कहाँ क्या लिखना है और वहाँ से, और लोगों को पता ही नहीं होता है कि कहाँ से ये मतलब कि जो होता है ना मतलब कि टाक बजता है तो हम सुना के दिखाते हैं कि ऐसा आपको म्यूजिक हम अभी बताने वाले हैं वहाँ से आपको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये मतलब लोगों को ढूंढना बहुत ही कठिन हो जाता है, जैसे कि ये वाला ऐसा आवाज़ थी ना, ऐसा आवाज़ ऐसा आवाज़ अभी हम अभी डाउनलोड करके अभी हम दिखाएंगे। तो प्लीज़ अभी आपको बने रहना है। तो और नो कॉपीराइट सॉन्ग। तो चलिए मतलब कि अगर आप दूसरा वीडियो बनाते हैं तो आपको उस वीडियो में नो कॉपीराइट सॉन्ग लगाना पड़ता है। तो हम यूट्यूब से ही हमें वीडियो उठा करके दिखाएंगे, तो बिल्कुल बने रहना है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अभी हम गूगल से अभी नहीं बताएंगे, गूगल से आपको नो कॉपीराइट सॉन्ग नहीं उठाना है, आपको यूट्यूब से ही अभी उठाना है। तो चलिए यूट्यूब हम एप्लीकेशन घुस जाना है और आपको यहाँ डिंग सॉन्ग इफेक्ट लिखना है, ठीक ना। तो ऐसा लिख देना है और सर्च करना है। तो देखिए यहाँ बहुत सारा आपका यहाँ मिलेगा ऐसा नो कॉपीराइट सॉन्ग, इसको आपको यूज करना है। तो देख सकते हैं बहुत एकदम नो कॉपीराइट सॉन्ग, ये सब नो कॉपीराइट सॉन्ग ये सब फ्री है, ठीक ना। देख सकते हैं यहाँ बहुत अच्छा यहाँ सॉन्ग आएगा, अभी दिखाते हैं। अरे देख सकते हैं नेट काम हो जाएगा, आपको इसको छोड़ देते हैं। तो यहाँ से आपको देखिए ऐसा उठाना है, जैसा यहाँ देख सकते हैं ऐसा आपको नो कॉपीराइट सॉन्ग मिल जाएगा, ठीक ना। तो यहाँ से आप इस मतलब ऐसा ही आपको लिखना है, डिंग सॉन्ग इफेक्ट लिखना है, यूट्यूब पर सर्च करना है और यहाँ आएगा, इसी से आप सॉन्ग को उठा सकते हैं। तो ये रहा आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड फिर अगले इंटरेस्टिंग वीडियो साथ मिलते हैं। और शेयर करना बिल्कुल भूलें। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर ही देना। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं। देख सकते हैं बहुत अच्छा एकदम इफेक्ट आ रहा है। तो चलिए वीडियो एंड करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, फिर अगले इंटरेस्टिंग वीडियो साथ मिलते हैं। वीडियो अच्छा लगता है प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब। बाय। Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.